कलाम मुकदस में से जबूर की किताब और उसका 103 जबूर हम पढ़ेंगे। ए मेरी जान, खुदावंद को मुबारक है और जो कुछ मुझ में है उसके कदुस नाम को मुबारक कहे। ए मेरी जान, खुदावंद को मुबारक है और उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर। वो तेरी सारी बदकारी को बख्शता है, वो तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है, वो तेरी जान हलाकत से बचाता है, वो तेरे सर पर शफ़क़त और रहमत का ताज रखता है, वो तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीज़ों से आसूदा करता है। तू अकाब की मानित असर नोन नौजवान होता है। खुदावंद सब मजलूमों के लिए सदाकत और अदल के काम करता है। उसने अपनी राह मूसा पर और अपने काम बनी इसराइल पर जाहिर किए। खुदावंद रहीम और करीम है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी। वो सदा झिड़कता ना रहेगा, वो हमेशा गजबनाक ना रहेगा। उसने हमारे गुनाहों के मुआफिक हमसे सलूक नहीं किया और हमारी बदकारियों के मुआफिक हमको बदला नहीं दिया, क्योंकि जिस कदर आसमान जमीन से बुलंद है उसी कदर उसकी शफकत उस पर जो उससे डरते हैं। जैसे पूरब पश्चिम से दूर हैं, वैसे ही उसने हमारी खिताएं हमसे दूर कर दी। जैसे बाप अपने बेटों पर तरस खाता है, वैसे ही खुदावंद उन पर जो उससे डरते हैं तरस खाता है, क्योंकि वो हमारी सरदश्त से वाकिफ है। उसे याद है कि हम खाक हैं, इंसान की उम्र तो घास की मानित है। वो जंगली फूल की तरह खिलता है कि हवा उस पर चली और वो नहीं, और उसकी जगह उसे फिर ना देखेगी। लेकिन खुदावंद की शफकत उससे डरने वालों पर अजल से अब तक है, और उसकी सदाकत नस्ल दर नस्ल है, यानी उन पर जो उसके अहद पर कायम रहते हैं और उसके कवानीन पर अमल करना याद रखते हैं। खुदावंद ने अपना तख्त आसमान पर कायम किया है और उसकी सल्तनत सब पर मुसल्लत है। आए खुदावंद के फरिश्तों, उसको मुबारक कहो, तुम जो जोर में भड़कर हो और उसके कलाम की आवाज सुनकर उस पर अमल करते हो। आए खुदावंद के लश्करों, सब उसको मुबारक कहो, तुम जो उसके खादिम हो और उसकी मर्जी बजा लाते हो। आए खुदावंद की मखलूकात, सब उसको मुबारक कहो, तुम जो उसके तसल्लत के सब मुकामों में हो। ऐ मेरी जान, तू खुदावंद को मुबारक है। खुदावंद का पाकलम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। आमीन।